दोस्तों नमस्कार। मध्य प्रदेश और राजस्थान में डबल इंजन की सरकार है और जहरीले कफ सिरप की धड़ल्ले से बिक्री हो रही है। वहाँ काफ़ी बच्चों की मौत हो गई और यह कंपनियां जो कफ सिरप बनाती हैं मानक से हट करके बना रही थी और यह जो घटना हुई है इसको सरकार डबल इंजन के रहते हुए इस तरह की घटना हुई है, यह काफ़ी निंदनीय है। देश और समाज को इसको पसंद नहीं है। किसी बच्चों का भविष्य उजड़ गया, किसी परिवार का भविष्य उजड़ गया और हमारे बच्चे हमारे देश के भविष्य हैं। इनके साथ खिलवाड़ करना देश और राष्ट्र हित के साथ खिलवाड़ करना हुआ। यह नियम कानून का धज्जियां उड़ा रहे हैं कंपनियां। इनके लाइसेंस निरस्त होकर के इनको जेल की सलाखों में डालना चाहिए। डबल इंजन की सरकार रहते हुए इस तरह की घटना हो जा रही है, यह काफ़ी निंदनीय है। देश और समाज इसे कभी माफ़ नहीं करेगा। इस पर कार्रवाई होनी चाहिए और दोषियों को सजा होनी चाहिए। जय हिंद, जय भारत, जय संविधान।